أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ سورہ کوثر کا درس ہے. ترجمہ اس کا یہ ہے، اللہ جل شانہ فرماتے ہیں ان اعطینا کل کوثر، اے نبی جی، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. فصل لربک وانحر، پس آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے اور قربانی کیجئے. ان نشانیک هو الابتر، یقیناً جو آپ کا دشمن ہے وہی دم کٹا ہوا ہے. یہ ترجمہ ہے اس چھوٹی سی سورت کا. فقط تین آیتیں اور صرف 42 حروف ہے اس سورت میں. اس صورت میں اللہ جل شانہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دو خوشخبریاں اور دو حکم دیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے پوری امت کو یہ احکام دیے گئے. اس صورت کے اندر جو خوشخبریاں ہے، اس کو سمجھنے سے پہلے ہمیں اس صورت کا شان نزول یعنی اس کا بیک گراؤنڈ سمجھنا پڑے گا. اس سورت کے شان نزول کے بارے میں مفسرین کی دو رائے ہیں. بہت سارے مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہ سورت مکے میں نازل ہوئی، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے میں تھے. کچھ مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ، یہ حضرات فرماتے ہیں کہ یہ سورت مکے میں نازل ہوئی، اس لیے کہ اس کے ساتھ جو واقعہ جڑا ہوا ہے وہ مکے سے تعلق رکھتا ہے. لیکن حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ یہ مدینے میں نازل ہوئی، اس لیے کہ اس کے ساتھ جڑا ہوا واقعہ مدینے کے ساتھ لگا ہوا ہے. اس لیے دونوں میں تطبیق دینے کے لیے علماء نے یہ بات بیان فرمائی کہ یہ سورت نازل ہوئی ہے مکے میں، لیکن مدینے میں بھی ایسا ہی واقعہ پیش آیا، اس لیے دوبارہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مدینے میں بھی نازل کی گئی. واقعہ کیا جڑا ہوا ہے؟ واقعہ یہ ہے کہ عرب کے جو لوگ تھے، خاص طور سے مکے کے لوگ، کسی انسان کی نرینا اولاد نہ ہوتی، یعنی میل بیٹے نہ ہوتے اسے، یا ہو کر مر جاتے، اس کو وہ لوگ ابتر کہتے تھے، یعنی دم کٹا ہوا. ابتر کہتے ہیں ڈکشنری میں، اس کو دیکھو تو دم کٹا ہوا، یعنی اس آدمی کا اب کوئی نام و نشان باقی نہیں رہے گا، سلسلہ ہی ختم ہو گیا. جس کا ونش ویلا ہی نہ رہے اس کا کیا نام رہے گا، ایسے کو وہ ابتر کہتے تھے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو اولاد ہے، سیدہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے ساری اولاد ہوئی سوائے ایک کے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد 7 بتلائی جاتی ہے، 4 بیٹیاں 3 بیٹے. اس میں سے چاروں بیٹیاں اور 2 بیٹے سیدہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے ہوئے، اور ایک بیٹے ابراہیم. یہ ایک باندھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدیے میں عطا کی گئی تھی، حضرت ماریہ قبطیہ، جس کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بعد میں آزاد بھی کر دیا تھا، اس کے بطن سے پیدا ہوئے ابراہیم. یہ 7 اولاد. چاروں بیٹیاں تو بڑی عمر تک حیات رہی، اور اس میں سے سیدہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی، حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کے بطن سے تو سلسلہ آج تک چل رہا ہے. باقی 3 بیٹیاں، ان کے سلسلے نہ چلے آگے تک. لیکن بیٹے جو ہوئے، پہلے بیٹے قاسم ہوئے،
जिनका नाम कासिम था, बचपने में इंतकाल कर गए। दूसरे बेटे हुए अब्दुल्ला नाम था इनका, और उनका लकब तैयब और ताहिर भी बतलाया जाता है। इसलिए कुछ लोग कहते हैं कि दूसरे बेटे का नाम ताहिर था, या कुछ कहते हैं तैयब था, कुछ कहते हैं अब्दुल्ला था। हकीकत यह है कि नाम अब्दुल्ला था, और तैयब और ताहिर दो उसके निक नेम कह सकते हैं जिसको हम वो थे। इस बेटे का भी बचपन में इंतकाल हो गया। तो अब मक्के के जो लोग खास तौर से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी रखने वाले लोग, इन्होंने पूरे शहर में शोर मचाना शुरू किया, खुशियां और जश्न मनाया कि ये जो नया दीन लेकर साहब आए हैं, चंद दिनों में इनका दीन और इनकी सारी चीजें खत्म हो जाएगी, ये तो अबतर है। इसके यहाँ तो कोई मेल बेटा और नदीना औलाद हयात ही नहीं रहती, इसलिए चंद दिनों में ये सारा किस्सा खत्म हो जाएगा, ये तो अबतर है। खास तौर से इसमें नाम आता है आस बिन वाइल का, और आप अलैहिस्सलाम के चचा अबू लहब का। इन दोनों ने बहुत शोर मचाया और उस बात को जैसे कि टॉक ऑफ द टाउन बना दिया, और हर जगह इसके चर्चे। इसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफी रंज हुआ, सदमा हुआ आपको। इस पर अल्लाह जल्ला शानहु ने यह सूरत नाजिल फरमाई, इन्ना आतैना कल कौसर, के नबी जी हमने आपको कौसर अता किया है। और इस सूरत में दो खुशखबरियां दी, तो इस वाक्य की वजह से यह सूरत नाजिल हुई। इसमें क्या खुशखबरी दी गई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि नबी जी हमने आपको कौसर दिया। कौसर का मतलब क्या है? कौसर ये अरबी का एक लफ्ज़ है, कसरत, जो उर्दू में भी बहुत बोला जाता है, जिसको हम कहते हैं कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ो, कसरत से अल्लाह का नाम लो, जैसे हम बोलते हैं ना कसरत, कहते हैं बहुत ज्यादा, तो उसी से बना हुआ है कौसर। इसका मतलब है कि बहुत ज्यादा भलाई, बहुत ज्यादा खैर। तो नबी जी हमने आपको बहुत ज्यादा भलाई अता की, आपको रंजीदा होने की जरूरत नहीं है, आपके बेटे हयात ना रहे, दोनों बेटे बचपन में चल बसे, इसकी वजह से आपको रंजीदा होने की जरूरत नहीं है। तीसरे बेटे जो इब्राहिम नाम के थे, वो मदीना में पैदा हुए थे और वो भी चंद महीनों में इंतकाल कर गए थे। तो मदीने में जिस वक़्त बेटे इब्राहिम का इंतकाल हुआ, तो उस वक़्त वहाँ मुनाफिकीन ने शोर मचाया था, और मक्के में पता चला तो उन लोगों ने दोबारा शोर मचाया था। इस पर यह सूरत दोबारा उतारी गई, जिसकी वजह से कुछ हज़रात का ख्याल है कि मदीने में नाजिल हुई। खैर, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों बेटे बचपन में इंतकाल कर गए, और इसकी वजह भी उलमा ने बयान की है कि असल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीयीन है। आप अलैहिस्सलाम पर नबूवत का सिलसिला मुकम्मल हो गया, अब कोई नबी आने वाले नहीं है, किसी नबी की जरूरत नहीं है, इसलिए कि शरीयत मुकम्मल हो चुकी है। आम तौर से पिछले नबियों में भी ऐसा हुआ था कि नबी की औलाद बाद में चलकर अल्लाह जल्ला शानहु उनको नबूवत अता फरमाते थे, जैसा कि मशहूर मिसाल सैयदना हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे सैयदना हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और सैयदना हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, इन दोनों को नबूवत अता हुई। फिर हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे सैयदना हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को नबूवत अता हुई। फिर इनके बेटे सैयदना हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को नबूवत अता हुई। ऐसे ही सैयदना हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबूवत अता हुई। तो ऐसे पिछले ज़मानों में हुआ करता था। तो अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई नरीना औलाद हयात होती बड़ी उम्र तक, तो फिर लोग या तो बगैर नबूवत के उसके नबी होने के कायल हो जाते, जैसा कि ईसाइयों में और बहुत सारे मजहबों में ऐसा हुआ, या फिर उसको कोई अलग मकाम दे देते, नबूवत या नबूवत जैसा कोई मकाम दे देते। तो इसकी वजह से अल्लाह जल्ला शानों की हिकमत ये रही कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नरीना औलाद हयात ना रही। लेकिन इसने खुशखबरी दी कि ए नबी जी हमने आपको कौसर अता किया, यानी बहुत सारी भलाई अता की हुई है। इसमें मुफस्सिरीन ने लिखा हुआ है कि इसमें आपको बहुत ज्यादा औलाद अता की गई, इसका भी जिक्र है। बहुत ज्यादा औलाद अता हुई आप अलैहिस्सलाम को, कैसे अता हुई कि सैयदा हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा की औलाद आज तक हर जगह पर और हर मुल्क में मौजूद है, जिनको हम सैयद कहते हैं, सैयद आज हर जगह पर मौजूद है।
یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت رکھنے والی اولاد ہے. اسی طریقے سے علماء نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ یہ سب سید جو ہے یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل میں حقیقی اولاد کہی جا سکتی ہے, لیکن مجازی اولاد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کتنی ہے؟ مجازی اولاد یعنی جو لوگ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے, یہ سب بھی مجاز کے اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ہیں. اس لیے کہ آپ دیکھیں کہ قرآن کریم کی ایک آیت سورہ احزاب میں ہے, النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم, کہ نبی اپنی امت کے ایک ایک فرد سے بہت زیادہ قریب ہے, ان کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج آپ کی بیوی یا امت کی ماں ہے, باپ کی بیوی یا امت کی ماں. اسی لیے تو ہم کیا کہتے ہیں, امہات المؤمنین کہتے ہیں نا, کہ مومنین کی ماں. اسی لیے یہ مسئلہ بھی بیان کیا گیا اسی آیت کے تناظر میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویاں کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی, اس لیے کہ تو سارے امت کی ماں ہیں, سارے لوگ ان کے اولاد ہیں, روحانی اولاد مجازی اولاد. تو اس طرح سے مجازی اور روحانی اولاد ساری دنیا میں آج تک پھیلی ہوئی ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہر وقت ہر جگہ گونج رہا ہے. اس لیے جن لوگوں نے یہ کہا تھا کہ ان نشانیہ کا ہوا, جس کے اندر ابتر کہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ اس کا سلسلہ تو ختم ہو جائے گا اور چند دنوں میں یہ نیا دین اور اس کے لانے والے ان کا ونش ولا ختم ہو جائے گا, تو سارا قصہ ختم ہو جائے گا. جن لوگوں نے یہ بات کہی تھی اصل میں وہ لوگ ہی ختم ہو گئے. آس بن وائل کو اور ان کی اولاد کو کون جانتا ہے؟ کوئی نہیں جانتا. صرف آس بن وائل کا نام ہسٹری میں رہ گیا اس سورت کے واقعے کے تناظر میں, ورنہ تو کوئی جانتا بھی نہیں ہے. اور ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقی اولاد بھی اور مجازی یعنی روحانی اولاد بھی ساری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام و نشان ہر جگہ موجود ہے, ہر جگہ موجود ہے. حدیث پاک میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ جل شانہ نے خوشخبری دی کہ نبی دی ہم نے آپ کو تمام نبیوں سے زیادہ عظیم چیز دی ہے, وہ یہ کہ ہم نے آپ کا نام ہمارے نام کے ساتھ جوڑ دیا ہے, آپ کا نام ہمارے نام کے ساتھ جوڑ دیا. ہر جگہ جہاں اللہ کا نام ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام موجود ہے. اذان میں دیکھیے اشہد اللہ الہ الا اللہ ہے تو اشہد ان محمد رسول اللہ بھی ہے, اور اذان اس دنیا میں آج کے دور میں ہر جگہ ہر وقت ہر گھڑی گونجتی رہتی ہے. جیسے ابھی یہاں عشاء کی اذان ہوئی, بہت ساری مسجدوں میں ہوئی, کچھ مسجدوں میں 8:15 کو ہوئی, ایسے ہی کچھ ملکوں میں ٹائم عشاء کا اب ہوگا تو اب اذان ہو رہی ہوگی, ایک گھنٹے کے بعد اور ملکوں میں ٹائم ہو رہا ہو, تو ہر وقت اذان کی آواز گونجتی رہتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام گونج رہا ہے. اسی طرح آپ کی امت کتنے درود شریف آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر پڑھ رہی ہے, اور ہر درود میں آپ کا نام موجود ہے, کتنے درود پڑھے جا رہے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جو کثرت سے روزانہ درود شریف پڑھتے ہیں. ہمارے استاد محترم نے بتلایا, ان کے ایک جاننے والے دوست مدینہ منورہ میں, جو بڑے تاجر ہیں مدینہ منورہ میں, روزانہ ان کا معمول کہ فجر کی نماز کے لیے مسجد نبوی شریف میں آتے ہیں اور نماز کے بعد بیٹھتے ہیں اور درود شریف شروع کرتے ہیں, روزانہ 10,000 درود شریف پورے کیے بغیر اٹھتے نہیں. روزانہ کے 10,000 درود شریف پڑھ رہا ہے. تو ایسا ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام خوب گونج رہا ہے, خوب چل رہا ہے, یہاں تک کہ لوگ اپنی اولاد کے اور اپنے بچوں کے نام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر رکھ رہے. کوئی آس نام کوئی نہیں رکھ رہا, آس بن وائل, ابو لہب, یہ نام کوئی نہیں رکھ رہا. جو لوگ نام لیتے ہیں وہ بھی برائی کے ساتھ ذکر کرتے اس کو. اور ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے کہ ہر بچے کا نام محمد اور احمد ہے. کتنے کروڑوں کی تعداد میں لوگ آج محمد اور احمد کے نام کے موجود ہیں. یہ تو ہم اپنے یہاں نہیں دیکھ رہے, اپنے یہاں تو دیکھتے ہیں کہ کوئی ایک آدھ دکان کا نام محمد اور احمد ہوتا ہے, ورنہ آپ عرب کے ملکوں میں جا کر دیکھیے کتنے محمد اور احمد. اس لیے کہ محمد اور احمد نام بڑے اونچے نام ہیں, اس کے فوائد, اس کی برکتیں, اس کے معنی سب اچھے ہیں. اور حدیثوں میں کہ سموا باسماء الانبیاء, کہ اپنی اولاد کے نام نبیوں کے نام پر رکھو, اور نبیوں میں سارے نبیوں کے سردار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں, ان کے نام سے نام رکھ سکتے ہیں.
और हम क्या देखते हैं कि पूरे जैसे ये सुकून है ना, पूरे सुकून में एक मोहम्मद नाम का लड़का मौजूद है, इसलिए हम अपने बेटे का नहीं रखेंगे। ठीक है, अजीब बात है। ये सोचना चाहिए ना कि अच्छा नाम उसने रखा है तो हम अच्छा नाम क्यों ना रखें, वो बरकतें ले रहा है तो हम क्यों ना लें। हम तो नाम के सिलसिले में तो अजीब मामला चल रहा है, यूनिक नाम चाहिए, यूनिक सबसे अलग और सबसे नया नाम चाहिए। और सबसे नया और नए यूनिक नाम के चक्कर में पता नहीं कैसे कैसे नाम लोग लेके आ जाते हैं। चंद दिनों पहले बहुत ज्यादा इसरार कर रहा था उस नाम पे कि कयान नाम रखना मुझे अपने बेटे का। अयान तो आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन कयान, मुझे कयान नाम रखना है। मैंने कहा भाई ऐसा कोई नाम ही नहीं है, फिर भी रखना ही है मुझे, इसका मतलब बताओ। मैंने कहा नाम ही नहीं है तो कहाँ से मतलब निकलेगा। फिर वो कहीं से स्क्रीन शॉट करके इंटरनेट वाला मुझे भेजा और कहा कि देखो इसमें लिखा हुआ है, अब किसी जगह लिखा हुआ था कयान और फिर लिखा था इसके रूट वर्ड है KWN, इसके रूट वर्ड है और ये अरबी का बहुत अच्छा नाम है और इस तरह से इंटरनेट पर लिखा हुआ था। उसने स्क्रीनशॉट करके भेजा भी है, होगा मेरे फोन में। तो फिर जब जाके मैंने देखा कि भाई ये बहुत ज्यादा इसरार है और इंटरनेट पर भी लिखा हुआ है, तो और ज्यादा तहकीक करे। तब जाके देखा तो डिक्शनरी में मिला काफ वाव नून कौन, कौन कहते हैं होने को। जैसे मैं कहूँ कि भाई फलाना हो गया तो उसको कहते हैं काना, ये हुआ। कुरान में भी बहुत सारी जगह काना या कौन, जो अरबिक समझते हैं वो समझ सकते हैं। तो उससे बनाया हुआ था कियान, ये नाम ही नहीं है। जैसे मैं कोई पूरा सेंटेंस बोलूँ एक सेंटेंस की तरह से ही है, लेकिन अब लोगों को नए नाम के चक्कर है तो ऐसे ऐसे नाम लेके आते हैं। और फिर और ज्यादा गजब तो क्या, तो जो फिल्मों में ड्रामों में और खास करके पाकिस्तानी ड्रामों में जो नाम आ रहा है, बस लड़कियां जिद पकड़ी हुई है कि यही नाम रखेंगे। हालांकि नाम सिर्फ पहचान के लिए नहीं होता, नाम के असरात होते हैं। जिसका नाम रखा जाता है ऐसे असरात जरूर आते हैं। इसलिए नामों के सिलसिले में तो यही कहा जाता है कि भाई किसी को आइडियल बनाकर नाम रखे, एक तो मतलब भी अच्छा होना चाहिए और आगे कोई ऐसी हस्ती गुजरी भी होनी चाहिए कि जिसको आइडियल बनाकर हम नाम रखें तो उसके असरात जरूर आएंगे। खैर, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को अल्लाह ने खूब चलाया, आज तक चल रहा है, हर जगह चल रहा है। तो ये खुशखबरी इसके अंदर मौजूद है कि नबी जी जो आपके दुश्मन हैं उनके सिलसिले तो ख़त्म हो गए, लेकिन आपके सिलसिले और आपका नाम हमेशा बाकी रहा। और कौसर का एक मतलब जो आमतौर से मशहूर है, ये भी लिया है मुफस्सिरीन ने और ये भी इसी में शामिल है कि कौसर एक हौज है, कौसर एक नहर है जो जन्नत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की गई है। उस नहर का पानी और उस नहर की तफसीलात हदीसों में बहुत ज़्यादा कसरत से मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका खुलासा है कि कौसर जन्नत में अता की हुई मुझे नहर है और उसकी मसाफत एक महीने की मसाफत के बराबर है, लंबाई और चौड़ाई। उस जमाने में घोड़ों से और ऊँटों से चलते थे, तो एक घोड़ा या एक ऊँट एक महीने तक चलता रहे तो कहाँ तक जाके रुकेगा। उतनी लंबाई और उतनी चौड़ाई की ये नहर, और उसका पानी ये शहद से ज़्यादा मीठा, दूध और बर्फ से ज़्यादा सफेद, और उसके ऊपर जो प्याले और पानी पीने के ग्लास रखे हुए हैं वो आसमान के सितारों की तादाद के बराबर, इतने ज्यादा। और फिर उसी में से जो जन्नत में नहर है कौसर नाम की, उसमें से मैदान कयामत में, मैदान हशर में, उसमें से एक हौज बनाया गया है, उस हौज में वहां से पानी आएगा। दो परनाले उस पानी के आने के लिए लगे हुए हैं, सोने और चांदी के, उसमें से उस हौज में पानी आएगा। और मैदान कयामत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लोगों को उसमें से पानी पिलाएंगे। फरिश्ते भी मौजूद है खिदमत के लिए और आप अलैहिस्सलाम खुद भी पिला रहे हैं। कुछ स्पेशल लोगों को, VVVIP लोगों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामे कौसर खुद हाथ में देंगे और बाकी लोगों को फरिश्ते पिलाएंगे। लेकिन साथ साथ में हदीसों में भी मौजूद है, मुअत्ता इमाम मालिक की रिवायत में है कि कुछ लोग हौज़े कौसर पर पानी पीने के लिए पहुंचेंगे मैदान कयामत में, इसलिए कि कयामत का दिन कोई हंसी खेल नहीं है। 50,000 साल का दिन, कान मकदार हो 50,000 सना, 50,000 साल का दिन, और सूरज का मकदार मील 1 माइल के फासले पर है और जमीन पूरी तांबे की बनी हुई है,
गर्मी, परेशानी, खौफ, डर, जिसकी वजह से लोग प्यासे हैं और परेशान हैं, तो लोग तलाश कर रहे होंगे कि भाई चलो अपने अपने नबी की हौज पर जाके पानी पी। हर नबी की हौज लगेगी, हर नबी की हौज लगेगी, हर नबी अपनी अपनी उम्मत को पानी पिला रहे होंगे, तो उसमें हर नबी की ख्वाहिश होगी कि मेरी हौज पर पीने वाले लोग ज्यादा हो। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे उम्मीद है कि मेरी हौज पर पीने वाले लोग ज्यादा होंगे, इसलिए कि आप अलैहिस्सलाम की उम्मत बहुत कसरत से है और आपके मानने वाले भी बहुत कसरत से हैं। खैर, तो कुछ लोग हौज तलाश करते हुए हौजे कौसर पर जाएंगे। मौत इमाम मालिक की रिवायत का खुलासा है कि भाई जाएंगे कि चलो अपने नबी के हौज पर जाकर पानी पिए। और हदीसों में भी फरमाया गया कि हौजे कौसर का पानी इतना जबरदस्त है कि जिसने एक मरतबा पिया उसको फिर कभी प्यास नहीं लगेगी। 50,000 साल का खतरनाक दिन, उसमें प्यास नहीं लगेगी। जन्नत में पहुंचने तक भी प्यास नहीं लगेगी, जन्नत में भी उसकी वजह से प्यास नहीं लगेगी। जन्नत में भी जो लोग पिएंगे ड्रिंक्स और पानी और ये और फला फला, ये सब शौक के लिए पिएंगे, प्यास की वजह से नहीं पिएंगे। इतना जबरदस्त पानी हौज़े कौसर का, तो लोग पीने के लिए जाहिर सी बात है जाएंगे, इतना फायदा है। अब वो लोग आ रहे हैं पीने के लिए हौज पर, और बाहर खड़े फरिश्ते उनको धक्का दे रहे हैं कि भाई तुम्हें पानी नहीं मिलेगा। अब ये जो बाहर धक्का मुक्की हो रही है, वो लोग गुस्से चले आ रहे हैं, फरिश्ते धक्के मार रहे हैं। इसको देखकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्तों से फरमाएंगे कि भाई आने दो, ये मेरे उम्मती है, उनको क्यों नहीं आने देते। तो फरिश्ते अर्ज करेंगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपकी वो उम्मती है जिन लोगों ने आपके बाद आपका दीन बदल दिया था, आपकी सुन्नतें बदल के रख दी हुई थी। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे शफीक और उम्मत पर करीम ये भी फरमा लेंगे सोहकन सोहकन, दूर हो जाओ दूर हो जाओ, तुम्हें पानी नहीं मिल सकता। इसलिए ये हौज़े कौसर और सूरह कौसर हमें ये पैगाम भी देती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके और आप अलैहिस्सलाम की सुन्नतें, आपकी शरीयत को वो बहु जैसा है उसी तरीके से उस पर अमल किया जाए। शरीयत को अपने फायदे की तरफ बदलने की कोशिश न की जाए। आम लोगों का हाल ये है, वो सोचते हैं कि शरीयत अपने मिजाज में ढल जाए, मेरा जैसा मिजाज है, मेरी जैसी सोच है, मेरा जैसा लाइफ स्टाइल है, शरीयत वैसी बन जाए, इसलिए बार बार हराम चीज को हलाल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हजरत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह किसी जगह गए हुए थे, कोई प्रोग्राम था, और प्रोग्राम के बाद सवालात का सिलसिला शुरू हुआ, तो कुछ लोगों ने सूद के जो सवालात है ना, सूद इंटरेस्ट के, बार बार अलग अलग शक्ल से पूछ रहे। ये पूछा, हजरत ने फरमाया कि तो सूदी शक्ल जायज़ नहीं है। फिर कहा, दूसरे ने वही चीज़ थोड़ा बदल के पूछी, फिर बदल के पूछी, फिर बदल के पूछी। हजरत ने फिर फरमाया कि बार बार सवाल करने से और बदल बदल सवाल करने से कोई हराम हलाल नहीं हो सकता। तो आमतौर से लोगों का मिजाज ये हो गया है। तो ये सूरत ये पैगाम देती है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शरीयत है, उस शरीयत को उसी तरफ पर बाकी रखे, आपकी सुन्नतों को उसी तरफ पर बाकी रखते हुए अपने आप को उसका ताबे बनाए, अपने आप को उस सांचे में डालने की कोशिश करें। और इस सूरत में दो हुक्म भी दिए गए, फसल ले लेना पे गवन हर में कहे, बस ए नबी जी आप अपने रब के लिए यानी अपने रब को राजी करने के लिए नमाज पढ़े और कुर्बानी करें। नमाज और कुर्बानी इस एक आयत के अंदर दोनों का जिक्र है। मुफस्सिरीन का ख्याल यही है कि इसमें ईद उल अज़हा की नमाज का जिक्र है। वैसे तो आम आयत आम है कि भाई आप नमाज पढ़े अपने रब के लिए, इसमें ईद उल अज़हा की नमाज खास नहीं की गई, लेकिन हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत से ये बात पता चलती है कि इसमें ईद उल अज़हा की नमाज है। कोई भी नमाज हो, अपने रब को राजी करने के लिए नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया, पांचों नमाज भी और ईद उल अज़हा की नमाज भी। और दूसरा कहा गया वन हर कुर्बानी कीजिए, नहर कहते हैं कुर्बानी करने को। वैसे तो नहर का लफ्ज स्पेशल है ऊँट की कुर्बानी के लिए, लेकिन उसको आम तौर पर सारी कुर्बानियों के लिए भी बोला जाता है। ऊँट की जो कुर्बानी होती है उसके लिए या आम कुर्बानी उसके लिए, तो दोनों का हुक्म इसमें दिया गया है कि नमाज भी पढ़िए और कुर्बानी भी कीजिए। इससे दो बातें मुफस्सिरीन ने इस आयत में से निकाली है। पहली बात तो यह है कि इसमें हुक्म दिया गया है कि आप कीजिए, ये आप कीजिए ऐसा हुक्म, जिसको अम्र कहते हैं अरबी के ग्रामर में, अम्र कहते हैं। अमर के सेगे के साथ हुक्म दिया गया नमाज ईद उल अज़हा का और कुर्बानी का, इसलिए दोनों चीज़ें वाजिब बतलाई गई, ये दोनों चीज़ें वाजिब है। खैर, वैसे तो दूसरी हदीसें भी हैं जिसकी वजह से ईद उल अज़हा की नमाज
के वाजिब होने की और कुर्बानी के वाजिब होने की, लेकिन इस आयत में से भी ये चीज निकल रही है। और कुर्बानी और ईद उल अज़हा की नमाज, इन दोनों का इसमें हुक्म दिया गया। साथ साथ में एक दूसरी चीज मुफस्सिरीन ने बयान की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मनों के सताने की वजह से रंजीदा थे, इस पर यह सूरत नाजिल की गई और उसमें आपको ये दो चीजें करने का हुक्म दिया गया। इसलिए जो आदमी किसी दुश्मनों की वजह से परेशान है और वो चाहता है कि दुश्मनों की दुश्मनी खत्म हो जाए, उसको भी ये दो काम करने चाहिए, कसरत से नमाजें पढ़े और कसरत से कुर्बानी करे। और कुर्बानी के लिए मुख्तलिफ तरीके और तरतीबें हैं, तो इसकी वजह से यानी नमाजों की कसरत और कुर्बानी की कसरत की वजह से दुश्मनों पर अल्लाह जल्ल शानू उसको ऐसा ही गालिब करेगा जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालिब किया। तो ये सूरह कौसर है और इसका फिर एक बार तर्जमा करके इसका ख़त्म किया जाता है। अल्लाह जल्ल शानू फरमाते हैं कि नबी जी, हमने आपको कौसर अता किया, फसल लिल रब्बिका वन्हार, बस आप अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। इन नशानिया का हुवल अबतर, यकीनन जो आपका दुश्मन है वही दुम कटा हुआ है, यानी उसी का सिलसिला खत्म है। अल्लाह जल्ल शानू हमें सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह।